बिल्ला एक दिन अपने बच्चे साथ मछली पकड़ने का प्लान बनाया और दोनों बंसी कांटा लेकर नदी की ओर जाने लगा। नदी किनारे पहुंचते ही कांटा में चारा डाला और मछली पकड़ने बैठ गया। थोड़ा देर बाद एक छोटी मछली पकड़ी और दोनों बहुत ही खुश हुए। फिर से कांटा में चारा डाला और फिर बंसी फेंक दिया। इस बार बहुत ही बड़ी मछली फंसी थी। फिर से बंसी फेंका और इस बार भी बड़ी मछली फंसी और उसका बच्चा नदी में फिसल गया, पर उसके पापा का ध्यान नहीं था। वो मछली पकड़ने में मगन था। जब बच्चा पूरी तरह डूबने लगा तब देखा और फिर उसको पकड़ा और फिर टॉवल से अच्छे से लपेट दिया और फिर देखते ही देखते बहुत सारे मछली पकड़ी और घर जाने लगा।